हेलो, वेलकम इन द ब्लॉग। तो कैसे हैं आप लोग? तो दोस्तों, आपका जो है न्यू ब्लॉग में स्वागत है। तो आज जो है दोस्तों, मैं असील मुर्गे की यानी कि इन्फॉर्मेशन आपको काफ़ी जो जानकारी देने वाला हूँ, और इस चैनल के साथ आप लोग जुड़ जाइए। काफ़ी जो दोस्तों टिप्स एंड ट्रिक्स वगैरह मैं बताता रहूँगा इस चैनल पे आपको। तो यार, चैनल पे अगर पहली बार विजिट किया करें तो चैनल को जो है लाजमी सब्सक्राइब किया करें। और पेट्स भी इस पे आने वाले हैं, एनिमल्स वगैरह सभी जो है मैंने यानी जो अपना शौक कर रखा है मैंने, वो आपको दिखाने वाला हूँ इस वीडियो के ज़रिए। तो यार, बैक कैमरे के साथ मिलते हैं। तो कभी कभी यानी इस चैनल पे मेरा छोटा भाई भी आया करेगा, और ज़्यादातर जो है ब्लॉग तो मेरे ही आया करेंगे साथ में हम दोनों के। तो इस वीडियो पर जो है रिव्यू अच्छा दिखाएं आप लोग। तो अभी मिलते हैं हम लोग बैक कैमरे के साथ, आपको दिखाते हैं कौन कौन से जो है हमारे पास असील मुर्गे हैं रखे हुए। तो फिलहाल अभी बैक कैमरे से मिलते हैं। ये है दोस्तों मेरे पास ब्लैक मादी जाबी है दोस्तों। ये काफ़ी जो है नायाब नस्ल है। तो इसका दोस्तों मेरे पास अभी जो है एक चूज़ा आ चुका है, वो भी मैं इसी वीडियो के ज़रिए बताने वाला हूँ आपको। और दोस्तों, ये जो हमारे पास वाइट मुर्गा है, ये भी दोस्तों जावा का यानी क्रॉस का मुर्गा है। तो यानी ये भी जावा ही है। तो नेक्स्ट वीडियो में कंफर्म बताऊंगा आपको मैं क्यों इनको जो है जावा बोल रहा हूँ। अभी दोस्तों हमारे पास एक मुर्गी जो अभी अंडे भी दे रही है, तो वो भी मैं इसी वीडियो के जरिए बताने वाला हूँ। तो मुर्गी दोस्तों ये जो अंडे दे रही है, इसके लगभग 3 से 4 अंडे हो चुके हैं। और जो पीछे जो ब्लैक मुर्गा खड़ा है दोस्तों, उसके क्रॉस के जो अंडे दे रही है मुर्गी। तो अभी जो चूज़े में पीछे वीडियो में बताया था मैंने आपको, तो एक ब्लैक चूज़ा है और एक ये दोस्तों साइड में जो लाल से रंग का खड़ा है। इन यानी ये जो दोनों मेरे पास मेन जोड़ा है, इसके क्रॉस का जो है लाल चूज़ा है ये। तो ये काफ़ी जो नायाब नस्ल है। खैर यानी जावा मुर्गा मुर्गी है दोनों, और ये जावा ही आया है चूज़ा। और जो ठीकर नस्ल अभी स्टार्टिंग में देखी है, उसका थोड़ा पाँव का मसला है, वो भी मैं नेक्स्ट वीडियो में जो आपको बता दूंगा क्या जो है मसला था उसके पैर का। तो अभी जो मुझे कुछ गुड न्यूज़ लग रही है यार, यहाँ पे देख रहे हो दोस्तों, ये जो है अंडा यानी नई कोई मुर्गी ने जो है अंडा दिया है। तो नेक्स्ट वीडियो में ये भी मैं कंफर्म करूँगा कि कौन सी जो है मुर्गी ने जो है अंडा दिया है ये। तो यार, चैनल पर अगर पहली बार विजिट किया करें तो चैनल को जो लाजमी सब्सक्राइब किया करें। और जो दोस्तों, इस चैनल पे जो मैं काफ़ी जो आपको टिप्स एंड ट्रिक्स वगैरह बताता हूँ आपको। तो दोस्तों, मिलते हैं कोई और न्यू टॉपिक के साथ, न्यू इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तो चैनल पर पहली बार विजिट किया तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब किया।